दोस्तों नमस्कार। आज जानते हैं खांसी के बारे में और आयुर्वेदिक दवा से कैसे उपचार किया जा सके। बैंस फार्मास्यूटिकल्स कंपनी प्रस्तुत किया बैंस कॉफ एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से भरपूर दवा है। पहले जान लेता है कॉफ के बारे में। खांसी होम रेमेडी फॉर कॉफ होना एक बहुत ही आम समस्या है। ये बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक किसी को भी हो सकती है। मौसम में जरा से भी बदलाव के कारण खांसी की समस्या हो सकती है। इसमें व्यक्ति को गले में खराश होती है तथा खांसी के साथ गले में दर्द भी होता है। यदि जल्दी खांसी का उपचार न किया जाए तो खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगता है। आयुर्वेद में खांसी रोग का कारण वात, पित्त, कफ के असंतुलन को बताया गया है। अनुचित भोजन एवं जीवन शैली के कारण वात एवं कफ विकार होकर खांसी का कारण बनते हैं। आयुर्वेद में खांसी को कास कहा गया है। खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी ड्राई कॉफ, बलगम युक्त खांस वेट कॉफ। खांसी के अन्य प्रकार तेज खांसी अक्यूट कॉफ, ये थोड़े समय के लिए तथा या ज्यादातर ऊपरी श्वासनली के संक्रमण के कारण होती है। ये फ्लू या कॉमन कोल्ड के कारण होती है। पुरानी खांसी क्रोनिक कॉफ, ये 6-8 सप्ताह तक रह सकती है। यह एलर्जिक राइनाइटिस टीबी या लंग कैंसर और लंग इन्फेक्शन के कारण होती है। सूखी खांसी के कारण सूखी खांसी इन कारणों से होती है। नाक और गले में किसी बाहरी पदार्थ के कारण एलर्जी होने से सूखी खांसी हो सकती है। प्रदूषण युक्त वातावरण में धूल या मिट्टी के कारण सूखी खांसी हो सकती है। टीबी या दमा जैसी बीमारियां होने पर सूखी खांसी हो सकती है। फेफड़ों का कैंसर होने पर सूखी खांसी हो सकती है। दोस्तों आज आपके लिए आयुर्वेदिक बेस्ट कफ सिरप के बारे में जानकारी देंगे। बैंस कॉफ के बारे में। बैंस कॉफ बहुत ही फायदेमंद कफ सिरप है। आपको सांस लेने का दिक्कत, गले में खराश, सांस लेने में बहुत ही थकान महसूस हो, बैंस कॉफ सर्दी जुकाम और सभी बुखार खांसी के लिए यो एक फलदायक दवा है और इससे तुरंत राहत मिलती है। आइए जानते हैं बैंस कॉफ में उपस्थित इंग्रेडिएंट्स के बारे में। बैंस कॉफ में उपस्थित इंग्रेडिएंट्स वासक, तुलसी, कंतिकारी, यष्टिमाधु, पिपुल, मैरिच, अद्दा, लेबंगा, टेस्पैट्रा, इलायची, ये सभी इंग्रेडिएंट्स से बनाया गया है। आइए जानते हैं बैंस कॉफ की खुराक के बारे में। 2 चम्मच दिन में 3-3 बार लेना है। दोस्त दवा लेने के आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। दवा लेने के 2-3 दिन बाद भी आपको सही नहीं हो रहा है तो आप डॉक्टर से सलाह लेकर दवा लीजिए। वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो लेकर। जय हिंद, वंदे मातरम।